नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज आपका अपना चैनल टहलका महतो जी ट्रिक पे। मैं मनीष कुमार फिर से आपके लिए एक इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर आ गया हूं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं क्या अपडेट है, क्या इंपॉर्टेंट है इसमें। तो ये बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से न्यूज़ निकल कर आई है। बिहार से टाइपिंग टेस्ट, बहुत सारे विद्यार्थियों को बरसों से इसका इंतज़ार था। अब खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ, बिल्कुल सही, वर्षों से इसका इंतजार था, क्योंकि यह वैकेंसी जो है ये कब की है, 2014 की वैकेंसी का ये अब टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है। पूरे 7 साल बाद, 7 वर्ष बाद, पूरे 7 वर्ष बाद इसकी टाइपिंग टेस्ट की जा रही है। तो चलिए देखते हैं क्या अपडेट निकल कर आई है, क्या कुछ इसमें दिया गया है। देखें किस विद्यार्थी को मिला है टाइपिंग पोस्ट, जिसका भी मेंस में रिजल्ट हुआ था उसमें से कुछ को टाइपिंग टेस्ट मिला था, कुछ को फिजिकल मिला था। तो ये टाइपिंग टेस्ट का न्यूज आज निकल कर आई है और कब से होगी, क्या होगी, पूरी जानकारी इसमें मैं दूंगा। किस फॉन्ट में लिया जाएगा मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि किस फॉन्ट में वहाँ टाइपिंग लिया जाएगा, और उसी फॉन्ट का आप तैयारी कर ले। अभी आपके पास कुछ दिन समय बच रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, भी आज हो जाता है सभी विद्यार्थी के लिए, जो भी विद्यार्थी इसमें टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं। तो पूरी वीडियो जरूर देखें बिना स्किप किए, ताकि आपको सारी जानकारी सही तरीके से आपके पास मिल सके। कब से कब तक होगी टाइपिंग टेस्ट ये भी मैं आपको बताऊंगा। पूरी जानकारी आपको मिलेगा TMGT यानी टहलका महतो ट्रिक पे। तो अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले अभी के अभी। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन की तरफ पूरी जानकारी के साथ। तो देखिए हम लोग सबसे पहले स्क्रीन पर आ गए हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे BSSC। जैसे BSSC लिख के हम लोग सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर में आपको आ जाएगा बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आ जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए दिख रहा होगा सूचना पट पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा नोटिफिकेशन खुलकर आ जाएगा। देखिए नोटिफिकेशन खुलकर आ गया है, जो कि 8/7/2021 के डेट में आया था, कल शाम में आया था, इसलिए वीडियो नहीं बना पाए। आज सुबह में हम आपको ये वीडियो दे रहे हैं। ये विज्ञापन संख्या है 06060114। ये इसका विज्ञापन संख्या है जो 2014 में निकली थी वैकेंसी। कब निकली थी? 2014 में। तो इसके रिगार्डिंग ये नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे आप नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ डाउनलोड के बटन पर क्लिक कीजिएगा, ये डाउनलोड हो जाएगी। तो जब तक ये डाउनलोड होती है, आप अगर अभी तक अपने चैनल टहलका महतो जी ट्रिक को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो नीचे जाकर सब्सक्राइब कर ले, ताकि जॉब से रिलेटेड जो भी न्यूज विद्यार्थी के लिए आए सारे इस पे आपको एक जगह पे सारे न्यूज और सबसे सटीक सबसे पहले मिल जाएंगे। तो देखिए अब हम ये डाउनलोड हो चुका है। डाउनलोड होने के बाद इस तरह से कुछ खुलकर यहाँ पे आएगा। तो जैसे ही ये डाउनलोड हो जाता है आपको यहाँ पे देख लेनी है। देखिए अब इसको दिखाते हैं हम आपको कि क्या क्या है इसमें अपडेट, क्या क्या आया है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा प्रपत्र विज्ञापन संख्या 3 परीक्षा 72 के 2016 खंड 3 बिहार कर्मचारी चयन आयोग वेटनरी कॉलेज पटना 14 आवश्यक सूचना। तो ये देखिए क्या सूचना निकल कर आई है, तो देख लेते हैं। विज्ञापन निकल के आई है, इतना विज्ञापन संख्या इतना पटना 8/7/2021 को ये निकली हुई है। आगे देखिए देख लेते हैं। तथा विज्ञापन संख्या 060614 के प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अंक के आधार पर योग्य पाए गए विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि आरोग्य द्वारा टंकन जांच कहते हैं टाइपिंग को, यानी कि टाइपिंग टंकन जांच परीक्षा दिनांक 13/7/2021 से 17/7/2021 तक आयोजित किया गया है, यानी 13 से 17 के बीच में यह किया गया है। टंकन जांच परीक्षा के संबंध में विस्तृत कार्यक्रम आयोग के वेबसाइट इतना पे आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि बिहार SSC के ऑफिशियल वेबसाइट पे मैंने आपको अभी दिखाया। अभ्यर्थी को निर्देश दिया जाता है कि अपने साथ मुख्य परीक्षा हेतु निर्गत प्रवेश पत्र के फोटोयुक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड या कुछ भी लेकर आ सकते हैं। मूल में लेकर निर्धारित तिथि, समय, स्थान और टंकन जांच परीक्षा हेतु उपस्थित होना सुनिश्चित करें। अभ्यर्थी को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन
सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट इतना पे जाकर सतत अवलोकन करते रहें। यानी कि और भी कोई अथी है, आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, ये सब देखने के लिए आप बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देखते रहें। आपको एग्ज़ाम देने जाना है, वहाँ पे वोटर कार्ड या कुछ भी एक फोटो प्रूफ के लिए लेके जाना है एडमिट कार्ड के अलावा। आगे देखिए क्या कहता है, नोट में क्या लिखा है। नोट में करके लिखा है, विद्यार्थी को परीक्षा हेतु निर्धारित समय से 1.5 घंटा पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना अनिवार्य है। यानी कि आपको जितना बजे भी समय होगा, फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट जो भी होगा, आपको उससे 1.5 घंटा पहले आपको वहां पहुंचना होगा, 1.5 घंटा पहले। आगे कहता है, परीक्षा प्रारंभ होने के आधा घंटा पूर्व परीक्षा केंद्र के गेट बंद कर दिया जाएगा। इसके बाद किसी भी परिस्थिति में विद्यार्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। 1.5 घंटा पहले आपको पहुंचने की हिदायत दी जाती है, लेकिन वहां 30 मिनट पहले आपका गेट बंद हो जाएगा, गेट बंद हो जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी जिसका भी जिस शिफ्ट में है वहाँ जाना के सुनिश्चित करें। देखिए ये वाला निकल कर आया है, सचिव बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना के द्वारा निकल कर आया है। तो जो भी विद्यार्थी का बिहार एसएससी में टाइपिंग है वो सब तैयार हो जाएं। और ये लास्ट चरण आ गया, आपको 13 तारीख से टाइपिंग स्टार्ट है और सभी को शुभकामनाएं। आगे देखिए, जिसका जिसका भी रिजल्ट हुआ है पूरा रिजल्ट यहाँ दे दिया गया है। क्या क्या दिया गया है रिजल्ट में देख लेते हैं एक बार इसका रिव्यू भी। सबसे पहले सीरियल नंबर दिया गया, उसके बाद रोल नंबर। आप रोल नंबर से भी इसको सर्च करके देख सकते हैं किसका रिजल्ट हुआ है। टेस्ट का डेट दिया हुआ है, किस दिन में किसका टेस्ट है। शिफ्ट दिया गया है, फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट, थर्ड शिफ्ट जो भी है शिफ्ट दिया गया है। टाइमिंग कितना बजे से कितना बजे तक आपका टाइपिंग होगा ये दिया गया है। टेस्ट सेंटर नेम दिया गया है, आपका टेस्ट कहाँ होगा उसका सेंटर नेम भी दिया गया है और उसकी पूरी एड्रेस दी गई है कि वो कहाँ सेंटर कहाँ पे है। तो ये सब से आप देख लीजिएगा, आप अपना कहाँ का है आपका और कब जाना है, ठीक है। मुख्य परीक्षा का आपको लेके जाना है, यानी कि मेंस का आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना है और एक फ़ोटो प्रूफ लेके जाना है, इसे भी आप याद रखिएगा। देखिए टोटल विद्यार्थी का यहाँ पे दिया गया है, जो भी जिसका भी रिजल्ट हुआ है टोटल का दिया गया है। तो देखिए हम लोग अब अंतिम पेज पर आ चुके हैं। ये देखिए टोटल कितने कैंडिडेट हैं, तो टोटल 45,758 कैंडिडेट इसमें पास आउट हुए हैं, जिसका टाइपिंग टेस्ट होना है, ठीक है टोटल। और लास्ट डेट कब तक ये होगा, तो 14/7/2021 तक होगा, शिफ्ट 2 तक। और यहाँ जाना है जो आपको मैंने पहले बता चुका हूँ। सिटी भी आपको दिया हुआ है कि पटना सिटी में ही होगा सबका टाइपिंग टेस्ट। तो ये न्यूज़ निकल कर आई थी बिहार एसएससी से, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट था। तो देखिए दोस्तों, ये मैं लेकर आ गया हूँ कि किस फॉन्ट में आपका होगा, ये आज के पेपर में दिया गया है। तो मैं ये बता दूँ आपको, आवश्यक सूचना है जो वेटनरी कॉलेज से निकल कर आई है, कर्मचारी चयन आयोग से निकल कर आई है। विज्ञापन संख्या 06060114, यानी कि इंटर स्तरीय प्रथम संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में सम्मिलित वैसे विद्यार्थी जिन्हें आशुलिपित टंकन योग्यता वाले पदों का अपनी प्राथमिकता विकल्प में अंकित किया है, उन्हें सूचित किया जाता है कि टंकन जांच की केवल मंगल फॉन्ट, यानी कि केवल मंगल फॉन्ट में ही ली जाएगी। तो जो भी विद्यार्थी को टाइपिंग वाला में, यानी कि अभी जो टाइपिंग की आया है, जो टाइपिंग में जिसका भी रिजल्ट हुआ है, वो सारे विद्यार्थी जो अभी तक मंगल फॉन्ट पे अगर नहीं किए हैं प्रैक्टिस, तो अभी भी टाइम बच रहा है आपके पास। जॉब जाकर जल्द से मंगल फॉन्ट पे आप प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि आपकी टाइपिंग जो भी होगी ये मंगल फॉन्ट पे ही होने वाली है। आगे देखिए क्या लिखता है, विद्यार्थी को निर्देश दिया जाता है कि वे टंकन जांच परीक्षा हेतु मंगल फॉन्ट में ही टंकन के लिए तैयारी रहें, यानी मंगल फॉन्ट में ही आपको तैयार किया जाएगा। तो अभी भी आपके पास समय बच रहा है, चूँकि 13 तारीख से आपका टाइपिंग है, तो आप जाकर मंगल फॉन्ट में, अभी तक अगर आप नहीं किए हैं तो मंगल फॉन्ट में जा के तैयारी करना स्टार्ट कर दें। तो ये जो आप अभी देखे, ये पूरी वीडियो आपके लिए बनाया गया था, जो बहुत महत्वपूर्ण था, आपको आपकी जानकारी के होना चाहिए था, इसलिए मैंने आपके लिए बनाया था। अगर वीडियो पसंद आया हो तो नीचे लाइक बटन पर क्लिक करके लाइक कर दे और सारे स्टडी ग्रुप में इसे शेयर कर दे, ताकि आपके सगे संबंधी, आपके दोस्त यार सारे को इसकी जो भी प्रॉफिट है उन्हें भी मिल सके। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, अलविदा। Click on the bell icon to get regular updates from